सुमन आयुर्वेदिक चिकित्सालय में आप सबों का हार्दिक स्वागत है। आज मैं आप लोग को श्वास काश चिंतामणि रस के फायदे के बारे में बताएंगे। कहने का मतलब है श्वास काश चिंतामणि। श्वास मतलब श्वास और काश मतलब खांसी। खांसी और श्वास संबंधी अगर आप परेशान हैं, काफ़ी दिनों से परेशान हैं, तभी इस उत्पाद का प्रयोग करके आप इससे मुक्ति पा सकते हैं। श्वास संबंधी संक्रमण, खांसी संबंधी संक्रमण, किसी भी तरह का संक्रमण हो तो श्वास का चिंतामणि रस का प्रयोग करने से बहुत अधिक लाभ मिलता है। साथ में प्रतिरोधक क्षमता को भी बढ़ाती है, जिससे प्राणवाहक स्रोत बल्य होने के कारण श्वसन तंत्र को शक्ति देता है और रोग प्रतिरोधक क्षमता को बढ़ाता है। इस श्वास चिंतामणि रस को आप सर्दी, खांसी, श्वास में आप प्रयोग करेंगे तो अद्भुत लाभ मिलेगा। इसका प्रयोग करने का तरीका है, सुबह शाम एक गोली तुलसी के रस या मधु के साथ सेवन कर सकते हैं। इससे बहुत अधिक आपको लाभ मिलेगा। इस दवा का प्रयोग करने समय खास करके दही का प्रयोग ना करेंगे। उच्च अनाज, टमाटर, मलाई, मिठाई, गोभी, मैदे, खाद्य पदार्थ का प्रयोग न करेंगे तो आपको यह अद्भुत लाभ देगा। साथ ही आपको धूम्रपान, मद्यपान, क्रोध, इन सबको कंट्रोल करके रखना होगा, तभी यह श्वास का चिंतामणि रस आपको फायदा अधिक मिल सकता है। धन्यवाद।